लड़का होता है वो रोड में बैठ के रो रहा होता है, उसके हाथ में एक कटोरी रहता है, उधर से आ रहा होता है, वहाँ पर एक आदमी बैठा हुआ रहता है, उसके टेबल में बहुत सारा खाने का सामान रहता है। फिर उससे आ जाता है, बोलता है मांगता है, बोलता है खाना देगा, बोलता है बहुत जोर से भूख लग गया। फिर वो आदमी क्या करता है, नीचे से एक प्लास्टिक निकालता है, उसमें सारा सामान भर देता है, फिर उसको दे देता है। फिर वो आदमी पूरा खुश हो जाता है और वो लड़का भी पूरा खुश हो जाता है। फिर लड़का उधर से जा ही रहा होता है। फिर एक मिनी ट्रैक्टर पार होता है, उसमें एक आदमी बैठा हुआ रहता है, उसको बहुत जोर से भूख लग जाता है। तो वो क्या करता है, एक आइडिया सोचता है, फिर उसके धीरे धीरे जाता है और उससे उस लड़के से जाके छीन लेता है। इसके बाद वो दौड़ देता है। फिर ये लड़का कुछ दूर दौड़ता है, इसके बाद ये बैठ के रोड में बैठ के रोने लगता है। फिर वो आदमी वहां पर प्लास्टिक को खोल के देखता है तो उसमें चप्पल रहता है। फिर